आज अपन जाने वाले जेनिथ वाटरफॉल विच इज 1.8 किलोमीटर फार अवे फ्रॉम खोपोली रेलवे स्टेशन। इवन आप अपने पर्सनल व्हीकल को भी लेके आ सकते हो टिल दत्ता मंदिर विच इज नियर टू वाटरफॉल। यहाँ से आपको कुछ 300 to 400 मीटर्स वॉक करना होगा। आफ्टर क्रॉसिंग वाटर स्ट्रीम्स एंड रफ रोड आपके सामने होगा ब्यूटीफुल सा वाटरफॉल। एंड प्लीज बी सेफ बिकॉज इट्स टू स्लिपरी हियर। इफ यू आर कमिंग हियर एट राइट टाइम तो आपको बहुत ही मजा आने वाला है। व्यू एंड वाटरफॉल एंजॉय करने के बाद सनलाइट की वजह से मुझे रेनबो भी देखने मिला। In case if you are visiting here, then please don't act as a litterbug and let your travel degrade the beauty of this place. That's it for this video. Follow and save this video for later. Till then, take care, be safe and be happy. Thank you.